गुड इवनिंग गुड इवनिंग टू आर प्रिंसिपल मैम डॉक्टर ममता शर्मा, आर प्रोफेसर माली देवी सवरिया, आर वंडरफुल पैनलिस्ट एंड माय डियर फ्रेंड्स प्रेजेंट ओवर हियर। आई एम यशिका पवार, एनएसएस वॉलंटियर फ्रॉम बीए प्रोग्राम थर्ड ईयर। अ वेरी वार्म वेलकम टू यू ऑल ऑन दिस कॉन्ट्रासेप्शन डे। टुडे वी आर हेयर फॉर एक्सेसिंग कॉन्ट्रासेप्टिव्स ड्यूरिंग कोविड-19 सिग्निफिकेंस एंड इट्स मैथड 2021 ऑर्गेनाइज बाय नेशनल सर्विस स्कीम ऑफ अतिथि महाविद्यालय। सो लेट स्टार्ट टूडेज सेशन। फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू इन्वाइट डॉक्टर माली देवी सवरिया फॉर ओपनिंग रिमार्क्स। ओवर टू यू मैम। Thanks a lot, Yashika. I just had a contact with Principal Ma'am. Principal Ma'am is busy in some meeting, so hope most probably she'll not be able to make it up. But on the behalf of Aditi Mahavidyalaya, she has told me ki we can start with the webinar, and that is why I would like to have a opening remarks with all of you. So I welcome you all, our lovely panelists, our NSS volunteers, students, to this very significant session on World Contraception Day that is being celebrated today all over the world. In today's first report by First Post, it was emphasized that treating family planning as an essential service is available to all men and women, and ensuring an uninterrupted access to contraceptives is the way forward for nation building. However, it becomes more important to talk about this, especially in the times of pandemic. Pandemic has not only influenced physical health, but also the socioeconomic status, and that very much affects the our country and many other low-income countries of South Asia. As per the report by Public Health Research Journal, there were around 25 million people who were unable to access contraception in May 2020 lockdown. Among all the other less privileged sectors of the population, the lack of access to birth control services is very apparent and likely to result in millions of unintended pregnancies, unsafe abortions, and maternal death. And that is the reason, as NSS team, we all hold the responsibility to make people aware. First of all, to make ourselves aware of what all contraceptive methods are there, how to access them. Second, after self-awareness, there is this journey of social awareness which we take, and that is why we need to make others also informed about these contraceptives, their use, their methods, and their utility also determines our pace of the population, the way we are going to witness lots of climate change concerns, lots of carbon rising issues and everything. It is very important that let's talk about it. So I am very thankful to NSS volunteers for taking up this responsibility, and I am thankful to Bushra Tabassum for coordinating with Dr. Sarita Maurya, taking efforts, and then our team, lovely team there. So I'll start with our very first panelist, Dr. Sarita Maurya, who has played instrumental role in emergency relief and rehabilitation services to the pregnant women in villages of Rajasthan. She is currently practicing as a gynecologist and medical officer in Katta Hospital in Rajasthan. A very warm, approachable, and down-to-earth medical practitioner. But due to some circumstances today, Rajasthan government has shut down internet for 3 days. And that is why she is right now, she is not being able to join us. But she has sent her speech, audio, so that we can play it, we can understand her point of view of how contraceptives are essential in today's world and why do we need it, and especially during COVID times. And then our second panelist, a very warm welcome to Ms. Shashi ma'am, who is currently our colleague, our teacher in Aditi Mahavidyalaya, a very influential person in terms of knowledge transmission through social media channels. With these words, I welcome you both on our panel. So first of all, let us start with the session of Dr. Sarita Maurya. I would request Prerna to play the video of audio of Dr. Sarita Maurya to begin with.
प्रिंसिपल मैम, डॉक्टर माली एंड डियर ऑल स्टूडेंट्स, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जो मुझे बोलने का मौका दिया। आपसे बात करने का मौका मिला, लेकिन पूरे राजस्थान में इंटरनेट सेवा बाधित होने की वजह से हम ठीक से रूबरू नहीं हो पा रहे हैं। आज 26 सितंबर 2021, 26 सितंबर को वर्ल्ड कॉन्ट्रासेप्शन डे मनाया जाता है। आज मैं आपको बताऊंगी कॉन्ट्रासेप्शन के बारे में। कॉन्ट्रासेप्शन क्या है? सबसे पहले महिलाओं के लिए उपयोगिता क्यों है? भारत को पुरुष प्रधान देश माना जाता है, ऐसे में महिलाओं को भी जरूरत है अपने स्वास्थ्य को देखते हुए जागरूक होने की। कॉन्ट्रासेप्शन क्या है? कॉन्ट्रासेप्शन मतलब गर्भ निरोधक संसाधन। कॉन्ट्रासेप्शन की उपयोगिता है एसटीडीज को प्रिवेंट करने की। एसटीडीज मतलब सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। सेक्सुअली क्योंकि भारत के लोग हैं जो आधुनिक होते जा रहे हैं, जिनमें महिलाएं कभी घर में रहती हैं, पुरुष बाहर किसी काम से जा रहे हैं, ऐसे में कॉन्ट्रासेप्शन की बहुत जरूरत है, जिनमें एक दूसरे के माध्यम से एक दूसरे में बीमारियां फैलने का खतरा रहता है, तो ऐसे में कॉन्ट्रासेप्शन बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। कॉन्ट्रासेप्शन में कारगर तो है ही एसटीडीज से प्रिवेंट करने के लिए, साथ ही ऐसे समय में जिस समय मदर नहीं चाहती है कि उसे प्रेगनेंसी कंसीव हो, इसे रोकने का मतलब है कॉन्ट्रासेप्शन। कॉन्ट्रासेप्शन की जानकारी जरूरी क्यों है, ये बहुत जानने और समझने वाली बात है कि क्यों जरूरी है। जरूरी हर समय है, चाहे वो कोविड-19 का दौर हो, चाहे बिना कोविड-19 के। तो कॉन्ट्रासेप्शन जरूरी क्यों है, पहले हम इस पर बात करेंगे। लेडीज की फिजिकल हेल्थ अफेक्ट होती है, अगर वो अनचाहे गर्भ धारण कर ले तो वो तरह तरह के तरीके अपनाती है गर्भपात के, जैसे एमटीपी पिल्स लेती है, कभी कभी डीएनए करवाती है, तो ये बहुत बड़ा हैजार्ड है उनकी फिजिकल हेल्थ के लिए। बार बार एमटीपी पिल्स लेने से ब्लीडिंग होती है, कई बार इतनी सीवियर ब्लीडिंग होती है कि पेशेंट को पता नहीं चलता कि कब वो सीवियर एनीमिक हो गया, कब उसे कोई भी इम्यूनिटी लो हो जाती है। और एमटीपी पिल्स लेने से साथ ही हार्मोनल इम्बैलेंस होता है, जो इनफर्टिलिटी भी कर सकता है आगे चल के फ्यूचर में, तो इसलिए ऐसी एमटीपी पिल्स लेने से बचें। उससे जरूरी होगा कि पहले ही कॉन्ट्रासेप्टिव्स का इस्तेमाल कर लें। तो कॉन्ट्रासेप्टिव्स इसलिए जरूरी हैं, कई बार पेशेंट इतनी सीवियर ब्लीडिंग में आते हैं आफ्टर एमटीपी पिल्स लेने के कि लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन तक पहुंच जाते हैं, ब्लड ट्रांसफ्यूजन तक की नौबत आ जाती है। ऐसी नौबत ना आए, अनचाहे गर्भ को गिराना ना पड़े, गर्भ ठहरे ही नहीं, तो इसलिए जरूरी है कि हम कॉन्ट्रासेप्टिव्स का इस्तेमाल करें। और साथ ही गाँव के जो रूरल एरियाज हैं इंडिया के, वहाँ मेडिकल फैसिलिटीज बहुत कम हैं। मेडिकल फैसिलिटीज कम होने की वजह से समय पर सुविधा नहीं मिल पाती है ऐसे केसेस में, तो लोगों को हॉस्पिटल पहुंचते पहुंचते काफी देर हो जाती है। एमटीपी पिल्स लेने के अलावा लोग गर्भपात करवाने के लिए दूसरे तीसरे तरीके अपनाते हैं, जैसे डीएनए, डायलेटेशन एंड क्यूरेटास, जिसे साधारण भाषा में कहा जाता है सफाई करवाना। ये भी बहुत ट्रेंड में आता है, मैंने देखा है लोग पहले कॉन्ट्रासेप्शन इस्तेमाल नहीं करते और बार बार डीएनए करवाते हैं, तो डीएनए करवाने से इन्फेक्शन होते हैं बार बार जेनाइटल ऑर्गन्स में, पीआईडी होता है, पीआईडी मतलब पेल्विक इन्फ्लक्स।
पीआईडी मतलब पेल्विक इंफ्लेमेटरी डिजीज। और इस तरीके से ये प्रक्रिया अगर बार बार आप करवाते हैं तो लास्ट टाइम में पहुंचकर मीनोपॉज की अवस्था में कई बार मरीज को फाइब्रॉइड यूट्रस होने का खतरा रहता है, तो ये स्टेज पहुंचते पहुंचते हिस्टेक्टमी तक भी पहुंच जाती है। हिस्टेक्टमी का मतलब है बच्चेदानी का ऑपरेशन, आप जिसे साधारण भाषा में कहते हैं बच्चेदानी निकलवाना। तो इस तरह के फ्यूचर में कोई कॉम्प्लिकेशन तक ना पहुंचे उससे बेहतर है कॉन्ट्रासेप्शन का इस्तेमाल करना। ये मैंने बताया कि जरूरी क्यों है इसकी जानकारी। और अब बात करेंगे कि COVID-19 में जरूरी क्यों है। COVID-19 में जरूरी इसलिए है कि COVID-19 में पहले ही मेडिकल स्टाफ जो रहा है वो काफी बिजी रहा है, तो इतनी ज्यादा मात्रा में स्टाफ की अवेलेबिलिटी नहीं हो पाई थी। कई बार पिछले दो लॉकडाउन में देखा काफी बिजी रहे, तो लोग इस तरह के केसेस जब लेके पहुंचे तो काफी कोशिश तो की मैनेज करने की, लेकिन इतनी ज्यादा मात्रा में लोग पहुंचे ये ऐसा ना हो इसलिए जरूरी है COVID-19 में कॉन्ट्रासेप्शन को फॉलो करना। इसके अलावा COVID-19 में पहले ही इम्यूनिटी डाउन रहती है। अगर आप किसी भी तरह की हल्की फुल्की सिकनेस से सफर कर रहे हैं तो वो इम्यूनिटी डाउन है। ऐसे में अगर आप प्रेगनेंसी कंसीव करते हैं बिना स्वस्थ हुए सही तरीके से, तब तक आप कॉन्ट्रासेप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे ही आप स्वस्थ हों प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहें तो वो आप एक प्लांट तरीके से प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं। इसलिए जरूरी है COVID-19 में जानना जरूरी है कॉन्ट्रासेप्शन। और ऑटो इम्यून डिजीज का खतरा रहा, ऑटो इम्यून डिजीज वही अपनी इम्यूनिटी डाउन होना, साधारण भाषा में कहेंगे इसे प्रतिरोधक क्षमता कम होना। और मैंने आपको बता ही दिया है कि अगर अनचाहा गर्भ गिराने के लिए तो बहुत मुश्किलें पैदा हो जाती हैं कई बार। और एक दूसरी बात ये है कि एक फेज होता है, उसे बोलते हैं लैक्टेटिंग फेज। लैक्टेटिंग फेज होता है जिसमें मदर नर्सिंग मदर होती है जो छोटे बच्चे को दूध पिलाती हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स। तो उस दौरान महिला माहवारी नहीं होती है, कई बार अनजाने में उन्हें प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है जिसका पता उन्हें काफी लेट चलता है, जो 10 या 12 हफ्ते बाद उन्हें पता चलता है। तो हमारे पास कई सारे ऐसे MTP रूल्स वगैरह हैं जिनके तहत मदर चाह के भी नहीं करवा पाती गर्भपात और उसे बच्चा रखना पड़ता है। तो काफी रूरल एरियाज में ऐसा देखने को मिलता है, जिनकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है, उनके पास 3 या 4 बच्चे हैं, फिर ड्यूरिंग लैक्टेशनल पीरियड में प्रेगनेंसी कंसीव हो गई, तो ऐसे में डॉक्टर जब मना कर देते हैं कि नहीं अब नहीं हो सकता, तो वो और दूसरे तीसरे तरीके अपनाती हैं। तो जैसे में उन्हें बहुत ज्यादा सीवियर ब्लीडिंग, लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन तक पहुंचने का खतरा रहता है। तो लैक्टेशनल पीरियड में भी कॉन्ट्रासेप्शन का बहुत बड़ा रोल है। लैक्टेशनल पीरियड में कॉन्ट्रासेप्शन अगर इस्तेमाल करते हैं तो इस तरह की परेशानियों से बचा जा सकता है। ये हुई कॉन्ट्रासेप्शन के बारे में जानकारी, जरूरी क्यों है। अब मैं कुछ महिलाओं के लिए कुछ कॉन्ट्रासेप्शन के बारे में बताऊंगी। कॉन्ट्रासेप्शन 2 तरह के हैं, टेम्पोरेरी कॉन्ट्रासेप्शन, परमानेंट कॉन्ट्रासेप्शन। टेम्पोरेरी कॉन्ट्रासेप्शन में है कि आप उस समय के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके बाद आप जब चाहे तब प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं। इसमें है, पहला बताऊंगी आपको सेफ पीरियड। सेफ पीरियड होता है कि सेफ पीरियड, सबसे पहले ये बताना चाहूंगी कि जहां हम ऋतु चक्र
मासिक चक्र या फिर माहवारी, जहाँ फिक्स डेट है कि मेंसेस रिपीट हो जाते हैं विदिन 28 डेज, विदिन 30 डेज, मतलब साइकिल रेगुलर होना चाहिए। जैसे एक तारीख से मेंसेस होते हैं तो एक से ही हो, तब ये सेफ है, कारगर है ये सेफ पीरियड। सेफ पीरियड में होता क्या है, सेफ पीरियड में जैसे किसी महिला को माहवारी शुरू हुई एक तारीख से महावारी शुरू हुई तो पहले 1 वीक तक विदिन 7 डेज सेफ पीरियड माना जाता है कि कांटेक्ट कर सकते हैं, हस्बैंड वाइफ कांटेक्ट कर सकते हैं, इससे खतरा नहीं रहता प्रेगनेंसी कंसीव होने का। आफ्टर 1 वीक जैसे ही 8वां दिन शुरू होता है, 8वें दिन से अगले 12 दिन तक माना जाता है फर्टाइल पीरियड। फर्टाइल मतलब 14वें या 15वें दिन ओव्यूलेशन होता है। इस दौरान सबसे ज्यादा चांसेस रहते हैं मेल स्पर्म और फीमेल ओवम के फ्यूजन के। जब दोनों का फ्यूजन होता है, प्रेगनेंसी कंसीव होती है, तो ऐसे टाइम में आप कॉन्टेक्ट अवॉइड करें 8वें दिन से 19वें दिन तक फर्टाइल पीरियड। 19वें दिन के बाद फिर 20वें दिन से 28 तक, 20वें दिन से 28 तक मतलब अगले 10 दिन या 8 दिन फिर से हो जाता है इनफर्टाइल पीरियड। इनफर्टाइल मतलब उसमें भी बहुत कम चांसेस रहते हैं प्रेगनेंसी कंसीव होने के। मैं एक बार फिर से इसे दोहरा देती हूँ, पहले हफ्ते 1 तारीख से लेकर 7 तारीख मतलब महावारी के पहले दिन से 7वें दिन तक सेफ पीरियड है, इनफर्टाइल पीरियड है। फिर 8वें दिन से 19वें या 20वें दिन तक माना जाता है फर्टाइल पीरियड ड्यूरिंग ओव्यूलेशन। 20वें दिन के बाद 21वें दिन से महावारी के पहले दिन तक माना जाता है इनफर्टाइल पीरियड। अगर आप अपना मेंस्ट्रुअल पीरियड, मेंस्ट्रुअल डेट, LMP, लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड याद रखते हैं, तभी आपके लिए सेफ है सेफ पीरियड। सेफ पीरियड में ओनली 5% चांसेस रहते हैं कंसीव होने के, प्रेगनेंसी कंसीव होने के। अगला मैं आप, आई होप कि आपको समझ आया होगा सेफ पीरियड। अगला मैं बात करूंगी फीमेल कॉन्डोम पर। फीमेल कॉन्डोम एक लेटेक्स की शीट होती है, लेटेक्स शीट जो कि बहुत थिन होती है, रबर लाइक, उसे बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं होती इसमें, अपने आप यूज कर सकते हैं आप। इसे इंसर्ट करना होता है विजाइना के अंदर विद द हेल्प ऑफ मिडिल फिंगर, थंब एंड इंडेक्स फिंगर। अगर ये वीडियो में बताती तो ज्यादा अच्छा समझ आता, लेकिन फीमेल कॉन्डोम सेफ है, ये हर तरह के STDs से प्रिवेंट करता है। लेकिन फीमेल कॉन्डोम में थोड़ा सा इसका साइड इफेक्ट है कि कई बार लोगों को UTI हो जाता है, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, कई बार लेट एज जैसे 35-40 इयर्स की वुमेन्स में कई बार प्रोलैप्स भी देखा जा सकता है, तो ये इसके डिसएडवांटेज हैं। इसके अलावा एक बहुत पॉपुलर ऑप्शन है जिसे बोलते हैं कॉपर टी, इंट्रायूटराइन डिवाइस। इंट्रायूटराइन डिवाइस में कॉपर टी बहुत है चलन में, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी इसे काफी प्रिफर किया है कॉपर टी इंसर्शन को, कि जस्ट आफ्टर डिलीवरी कॉपर टी इंसर्शन किया जाता है कई जगह। तो कॉपर टी का कोई साइड इफेक्ट नहीं है,
बाकी दूसरे जो तीसरे दूसरे तीसरे जो भी मेथड्स हैं उनमें ये है कि आपको एक पीरियड में याद रखना पड़ता है, जैसे सेफ पीरियड है, आपको इसमें बहुत डेट्स याद रखनी पड़ती हैं। फीमेल कॉन्डोम है, कई बार आप इंसर्ट कर पाए और मतलब सही सेट हुआ, या फिर इसके अलावा कई बार फटने का भी डर रहता है, जैसे यूटीआई है ये, लेकिन कॉपर टी में ऐसा कुछ नहीं है। एक बार आपने इंसर्ट करवाया वो अगले 5 साल तक आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। 3 से 5 साल तक का होता है, 3 से 5 साल तक कोई मुश्किल नहीं आती, महिला को कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है, इससे कोई कॉम्प्लिकेशन भी नहीं आते हैं। ये गवर्नमेंट ने बहुत प्रचलन में चला रखा है अभी, और पॉपर्टी चाइल्ड बर्थ के आफ्टर 6 वीक्स लगवा सकते हैं। आफ्टर 6 वीक्स तुरंत, जैसे आफ्टर चाइल्ड बर्थ तुरंत अगर लगवाते हैं तो कई बार खतरा रहता है इसके निकलने का। तो ये 2-3 मेथड्स मैंने बताया आपको कॉन्ट्रासेप्शन में, कॉन्ट्रासेप्शन इस्तेमाल करें और गंभीर बीमारियों से बचें, मतलब हेल्थ हैजार्ड से बचें। तो हेल्थ हैजार्ड से बचना चाहिए वो मैं आपको बता चुकी हूँ, जैसे लोग फटाफट जैसे ही प्रेगनेंसी कंसीव हुई एनटीपी पिल्स ले लेते हैं बिना डॉक्टर की राय के, जाके छोटे मोटे सेंटरों में ऐसे ही जाके डीएनए करवाए आते हैं, इस तरह की नौबत ना आए इसलिए कॉन्ट्रासेप्शन इस्तेमाल करें। सबको जागरूक भी करने के लिए सरकार ने कई सारे प्रोग्राम्स चलाए हुए हैं कॉन्ट्रासेप्शन पर, कि आई होप कि आपको समझ आई होंगी मेरी बातें। फिर अगर आगे कभी मौका मिला तो फिर से रूबरू होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद रेस्पेक्टेड प्रिंसिपल मैम, डॉक्टर माली एंड डियर ऑल स्टूडेंट्स, थैंक यू वेरी मच। So, I hope आपका जो ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग है दैट माइट हैव बीन डेवलप्ड विद द वर्ड्स ऑफ डॉक्टर सरिता मौर्य। नाउ कमिंग बैक टू अ वेरी एक्सपीरियंशियल फॉर्म ऑफ लर्निंग, आई वुड इनवाइट मिस शशि। मैम आर यू देयर? यस माली, यस सो दैट वी कैन बिगिन ऑन आर एक्सपीरियंशियल लर्निंग सेशन ऑन द सेम। मैम आई वुड रिक्वेस्ट यू टू प्लीज टेक दी सेशन फॉरवर्ड। थैंक्स या अलॉट। थैंक यू गुड इवनिंग एवरीवन। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू आर प्रिंसिपल मैम डॉक्टर ममता शर्मा डॉक्टर माली एंड द एंटायर एनएसएस टीम एंड कॉलेज फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी। एंड एज माली मैम सेड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू टॉक ऑन सच टॉपिक्स, बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है हमारे लिए आज के टाइम में इन टॉपिक्स पे डिस्कस करना, क्योंकि अवेयरनेस कहीं ना कहीं लैक हो जाती है, लैकिंग है, एंड स्पेशली इन द यंगस्टर्स, है ना, उनको बहुत ज्यादा जरूरी है इस चीज से हम अवेयर कराएं। तो बिफोर स्टार्टिंग आई वुड लाइक टू शेयर माई स्क्रीन, जस्ट अ मिनट। आई होप माई स्क्रीन इज विजिबल। यस मैम। ओके थैंक यू बेटा। सो स्टार्ट विद फिजिकल इंटीमेसी इज अ फंडामेंटल पार्ट ऑफ आवर एग्जिस्टेंस, बट टॉकिंग अबाउट फिजिकल इंटीमेसी एंड रिप्रोडक्टिव हेल्थ इज स्टिल अ टैबू इन मेनी कंट्रीज। हम क्या करते हैं, हम हर चीज अपनी चॉइसेस से, है ना, हमारे फ्रेंड्स हमारी चॉइस से बनाएंगे, हम कपड़े अपनी चॉइसेस से पहनते हैं, हमें खाना अपनी चॉइस का खाना है, तो एवरीथिंग जो भी हम कर रहे हैं वो सब हम अपनी चॉइस से कर रहे हैं। लेकिन क्या हम प्रेगनेंसी करते हैं? नहीं, प्रेगनेंसी होती है बाय चांस। क्यों क्यों बाय चांस, क्यों नहीं बाय चॉइस? तो वही चीज हमें यहाँ पे आज पढ़ना है और इसी टॉपिक को लेके मैं आज आपके सामने आई हूँ। एंड वी आर हियर टू टॉक अबाउट ऑन टॉपिक असेसिंग कॉन्ट्रासेप्टिव्स ड्यूरिंग कोविड-19 सिग्निफिकेंस एंड मेथड्स। तो ऑलमोस्ट डॉक्टर सहिता मैम ने आपको एक जनरल ब्रीफ दे ही दिया है, एंड एज यू ऑल नो आई एम असिस्टेंट प्रोफेसर, आपकी कॉलेज की कलीग हूँ, मीन्स टीचर हूँ,
एज अ फ्रेंड हूँ, काफी सारे मेरे कॉमर्स के बच्चे यहाँ पे हैं तो वो जानते हैं मुझे, तो आई एम वेरी फ्रैंक एंड इस टाइम पे जो सेशन में लेके चलने वाली हूँ आगे, इट इज गोइंग टू बी वेरी रियल, वेरी प्रैक्टिकल एंड बींग, जैसे मैं डॉक्टर नहीं हूँ लेकिन मेरा रियल जो एक्सपीरियंस है, रियल लाइफ एक्सपीरियंस है, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूंगी. एंड एज यू ऑल मीन्स काफी लोगों को पता है कि मेरा पर्पज यही है कि जितनी भी वुमेन्स हैं या लेडीज हैं या गर्ल्स हैं, वो मोटिवेट हो सके, इंस्पायर हो सके हर एक फेस में अपने लाइफ के, आइदर इट बी फिजिकल अपीयरेंस और आपका रिप्रोडक्टिव हेल्थ सिस्टम, कुछ भी है, सब चीज में हमें कॉन्फिडेंट होना चाहिए, अवेयर होना चाहिए. तो उसी के साथ आज हम आगे बढ़ते हैं. व्हाट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट टूडे इज ऑफकोर्स कॉन्ट्रासेप्शन, जो मैम आपको बता चुकी हैं, एंड आई विल ऑल्सो बी डिस्कसिंग फर्दर कि वो क्या होता है, क्यों हमें उस बारे में पता होना चाहिए, व्हाट आर द सिग्निफिकेंसेस ऑफ कॉन्ट्रासेप्शन, कौन से मेथड्स हम यूज करते हैं, एंड हाउ यू एज एन इंडिविजुअल, एज एन सिटीजन ऑफ इंडिया, एज अ पर्सन कैन कॉन्ट्रीब्यूट ऑन वर्ल्ड कॉन्ट्रासेप्शन डे. तो जब हम वर्ल्ड कॉन्ट्रासेप्शन डे की बात करते हैं, जो कि ऑफकोर्स आज है ही, तो काफ़ी सारी लैक्टेटिंग मदर्स होती हैं, अभी सहिता मैम काफ़ी कुछ इसमें बता भी चुकी हैं, तो काफ़ी सारी लैक्टेटिंग मदर्स होती हैं, ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स होती हैं, कुछ कपल्स हैं या फिर काफ़ी सारे स्पाउसेस हैं जो कि दे डोंट वॉन्ट टू बी गेट प्रेगनेंट वेरी सून, है ना, वो नहीं चाहते कि हम जल्दी से प्रेगनेंट हों. तो ऐसे कपल्स, ऐसे लोगों के लिए जो न्यूली मैरिड गर्ल्स हैं, उनके लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है कि उन्हें एक राइट बर्थ मैथड पता हो कि किस तरीके से जो हम अपने बर्थ कंट्रोल मेथड को यूज कर सकते हैं, तो उसके लिए अवेयरनेस बहुत जरूरी है, एंड विच इज वेरी मच लैकिंग इन प्रेजेंट एरा. हमें अभी भी 21st सेंचुरी में भी अवेयरनेस नहीं है, एंड उसी अवेयरनेस को क्रिएट करने के लिए वर्ल्ड कॉन्ट्रासेप्शन डे 26 सितंबर को बनाया जाता है. इट इज एन एनुअल वर्ल्ड वाइड कैंपेन जो कि रेज किया गया है अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए अबाउट द कॉन्ट्रासेप्शन, एंड ज्यादा से ज्यादा लोगों को एजुकेट कर सकें अबाउट द वेरियस बर्थ कंट्रोल ऑप्शंस. ठीक है, तो ये ऑलरेडी आपको बताई दी, 26 सितंबर को बनाया जाता है हमारा. तो दिस वाज बेसिक कि वर्ल्ड कॉन्ट्रासेप्टिव डे है क्या. हमारा विजन और मिशन यहाँ पे यही है कि प्रेगनेंसी शुड बी वॉन्टेड, अनवांटेड नहीं होना चाहिए, हमें ध्यान रखना है. जैसे कि सहिता मैम ने भी यूज किया कि आज के टाइम पे, ये देखिए आज के टाइम पे सब चीज़ें बहुत ज़्यादा जो इकोनॉमिकली हम कहें या सोशली या स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है बहुत हाई है, तो हर चीज़ को मेंटेन करना इज़ नॉट दैट इजी. तो अकॉर्डिंगली जो आज के यूथ हैं या फैमिलीज हैं या कपल्स हैं, वो अकॉर्डिंगली फैमिली प्लान करते हैं. तो बहुत ज़रूरी है अवेयर होना कि क्यों हमें उस चीज़ में जाना कि हमें मिसकैरेज कराना पड़े या मिसकैरेज हो जाए या हमें डीएनसी करानी पड़े, वो नौबत ही क्यों आए. अगर आप लोग अवेयर होंगे अबाउट वेरियस मेथड्स, तो वो नौबत ही नहीं आएगी, और हमें वही करना है, तभी हम हमारी कंट्री की पॉपुलेशन को भी कंट्रोल कर सकते हैं, इकोनॉमी में भी हम बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं उस टाइम पे. वहीं से सिग्निफिकेंस की जो हम बात कर रहे हैं, सिग्निफिकेंस जो भी मैं बोल भी रही थी कि यूजिंग कॉन्ट्रासेप्शन हेल्प्स इन फैमिली प्लानिंग. देखिए बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैंने अभी भी कहा कि आज के टाइम में जो है बहुत ज़रूरी है ये सोचना कि मुझे कब बच्चे पैदा करना है, कितना दो बच्चों के बीच में गैप होना ज़रूरी है, कैसे करना है, तो ये सारी चीज़ें प्री प्लान्ड होनी चाहिए. और उसके लिए ज़रूरी है कि आप एक अच्छा बर्थ कंट्रोल मैथड चूज करें, सिलेक्ट करें, कैसे करेंगे, क्या करेंगे, वी विल डिस्कस. तो किस तरीके से उसका अवेयरनेस, देखो एक तो सबसे बड़ी बात है कि अवेयरनेस नहीं होती है, हम शर्माते हैं. आज के टाइम में भी हम शर्माते हैं, मेरे ख्याल से यहाँ पे बैठे इवन मेरे कलीग्स, मैं आप स्टूडेंट्स की बात नहीं कर रही हूँ, शायद मेरे काफी सारे कलीग्स भी होंगे जो अभी भी शाय फील करते हैं इन चीजों पर डिस्कस करने के लिए. बट आई थिंक ये जैसे मैंने कहा फंडामेंटल भैया पार्ट है हमारा एग्जिस्टेंस का, तो फिर क्यों नहीं, तो यू शुड क्लियरली डिस्कस एवरीथिंग और बहुत अच्छे से प्लान करके हमें चलना चाहिए. प्रॉपर प्लानिंग करोगे और प्लानिंग तभी कर सकते हो तब आपको प्रॉपर अवेयरनेस, प्रॉपर नॉलेज हो अबाउट द वेरियस कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स अवेलेबल. तो उस अकॉर्डिंगली फिर जब आपको नहीं चाहिए आप उस चीज का यूज कीजिए जो भी बेस्ट सूट करती है आपको. देन कम्स यंग गर्ल्स एंड वुमेन्स हु आर नॉट रेडी फॉर प्रेगनेंसी बोथ मेंटली एंड फिजिकली मे बेनिफिट फ्रॉम यूजिंग कॉन्ट्रासेप्शन. देखिए काफी सारी गर्ल्स होती हैं, आप नई नई शादी करके जाते हैं एंड यू आर नॉट रेडी, है ना, आप रेडी नहीं है प्रेगनेंसी के लिए, बट वहां जाते ही प्रेशर शुरू हो जाता है इन लॉस का, पड़ोसियों का, और ये ना कि नहीं कब करोगे कब करोगे. तो मेंटली आप लोग बहुत ज्यादा जो गर्ल्स होती हैं दे हैव टू बियर अ लॉट, है ना, मेंटली एंड ऑफ कोर्स फिजिकली, तो उनकी हेल्प पे होना है जो होना है. तो जो भी डिसीजन होता है इट शुड बी ऑफ बोथ,
है ना, कभी भी वुमेन्स के ऊपर मेंटल प्रेशर नहीं होना चाहिए, दोनों इक्वल यहाँ पे डिसाइड करने वाला होना चाहिए, दोनों के पास इक्वल राइट है. विदाउट गर्ल्स परमिशन, विदाउट वुमेन परमिशन, मैन कांट डू एनीथिंग, है ना. प्रेगनेंस आप दोनों का म्यूचुअल डिसीजन होना चाहिए कि आपने प्लान करना है. अगर उस तरीके से आप चलेंगे एंड देन यू विल बी यूजिंग कॉन्ट्रासेप्टिव्स या प्रॉपर रेमेडीज के साथ चलेंगे, तो जो वुमेन्स है वो भी फिजिकली एंड मेंटली दे आर फिट, मींस अच्छे से रहता है. एंड एक चीज और, जो आज के करंट टाइम आप देखेंगे भी ना, बहुत ज्यादा इश्यूज आ रहे हैं कि प्रेगनेंसी के ही इशू आ रहे हैं, लोग प्रेगनेंट नहीं हो पाते हैं. वो क्यों? क्योंकि मेंटल प्रेशर बहुत ज्यादा हो गया है ना, टेंशन बहुत ज्यादा हो गई है, इतना ज्यादा प्रेशर है. यही नहीं कि सिर्फ बच्चे का ही, वैसे भी जॉब दिस दैट, तो बहुत जल्दी अगर शादी भी कर लेते हैं तो वो भी बहुत बड़ा प्रेशर हो जाता है कि यार अभी से बच्चा करूंगी तो जॉब कैसे करूंगी अगर यू आर वर्किंग, या घर में भी कि अभी से फिर आप बाउंड हो जाओगे. तो ये सारी चीजें देखने के लिए बहुत जरूरी है एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग बिटवीन द कपल्स कि हम कैसे क्या प्लान करेंगे, ताकि जो गर्ल्स हैं अगर कॉन्ट्रासेप्टिव का वहां पे आप यूज करेंगे इनिशियल फेज में जब आपको चाहिए, तो आप मेंटली एंड फिजिकली भी फिट रहेंगे. एंड देन द थर्ड ऑप्शन विच कम्स इज बर्थ कंट्रोल कैन ऑल्सो कंट्रोल पॉपुलेशन ग्रोथ, जो मैंने आप लोगों को बोला ही है. ऑफकोर्स हम लोग एज एन इंडिविजुअल एज एन पर्सन हमारी इकोनॉमी को कहीं ना कहीं पे रोल प्ले कर रहे होते हैं इकोनॉमी के अंदर, एंड अगर हम कॉन्ट्रासेप्टिव्स का यूज करेंगे एंड जो गवर्नमेंट का हमारा रूल है हम दो हमारे दो जो नारा चलता है, या हम दो हमारे एक आजकल काफी ट्रेंड में, तो वो भी चलता है अगर उसको हम फॉलो करते हैं विद द हेल्प ऑफ प्रिकॉशंस मेजर्स, कोई भी मेजर हो सकता है, वो मेजर्स यूज करके तो हमारी जो पॉपुलेशन है वो भी कहीं ना कहीं पे कंट्रोल होगी. ठीक है, सो दिस वाज अबाउट द सिग्निफिकेंसेस की कॉन्ट्रासेप्शन से हमें क्या क्या इंपॉर्टेंस होती है या सिग्निफिकेंस मिलती है. इफ यू टॉक अबाउट द डिफरेंट कॉन्ट्रासेप्शन मैथड्स, देखिए मैम ने भी आप लोग को बताया, लेकिन थोड़ा सा ओरली और थोड़ा सा देखने में फर्क हो जाता है. यस आई एम नॉट डॉक्टर, तो मैं ऊपर से ही बताऊंगी, बट लेकिन अगर देखिए बहुत सारे बर्थ कंट्रोल मैथड्स कॉन्ट्रासेप्शन मैथड्स हमारे सामने अवेलेबल है, लेकिन क्या होता है हमें अवेयरनेस नहीं है. यूजली हमारे माइंड में क्या होता है, कॉन्डम बहुत कॉमन है, कॉन्डम है ना, कॉन्डम आपके माइंड में आ जाएगा, पिल आपके माइंड में आ जाएगी, लेकिन उसके अलावा बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, क्योंकि जैसे कि मैम ने भी कहा पिल विल आप लेते हैं या कई बार डीएनसी के लिए पिल ले रहे हैं, तो कहीं ना कहीं वो एक नेगेटिव इम्पैक्ट आपकी बॉडी पे भी दे रही है. हार्म तो हमें ही हो रहा है ना, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली हार्म तो हमें ही हो रहा है, तो इसलिए बहुत जरूरी है डिफरेंट कॉन्ट्रासेप्टिव मैथड्स का आपका पता होना. ठीक है, तो यहाँ लिस्ट में सामने टेबल में मैंने काफी सारे मैथड्स आपको दिखा रखे हैं, ये तो हम डिस्कस करेंगे ही, बट अगर हम इन ब्रीफ अगर हम इन शॉर्ट अगर हम बात करते हैं तो मैथड्स को यूजली दो पार्ट्स में आप बांट सकते हैं, टेम्प्रेरी एंड परमानेंट. ठीक है, टेम्प्रेरी ऑलमोस्ट मेजोरिटी आर टेम्प्रेरी, फर्स्ट टू को छोड़ के बाकी सारे जो है वो ऑलमोस्ट टेम्प्रेरी है. बेसिकली परमानेंट यूज किया जाता है तब आप प्लान कर चुके हो फैमिली एंड यू आर मीन्स फाइनल है कि अब आपको बच्चा नहीं करना है, आपको आपकी फैमिली कंप्लीट है मुझे नहीं करना, देन यू कैन गो फॉर परमानेंट सॉल्यूशन विच इज इम्प्लांट एंड जो आपके आप स्टरलाइजेशन कराते हैं. इन दिस टेबल स्टरलाइजेशन इज नॉट गिवन डायरेक्ट, डायग्राम में लास्ट में दे रखा है, क्योंकि स्टरलाइजेशन भी अभी इतना ज्यादा लोग नहीं कराते हैं, कहीं ना कहीं रेशियो बढ़ी है बट फिर भी स्टरलाइजेशन कम ही चल रहा है. कॉपर टी एंड दिस आर वेरी फेमस, कॉपर टी फिर भी लोग कराते हैं, लेकिन अगेन कॉपर टी में इन्फेक्शन के चांसेस काफी हो जाते हैं. एंड सारे ही हम देखिए यहाँ पे बात करते हैं, अगर फर्स्ट जो देखा इम्प्लांट और इंट्रायूटरिन डिवाइसेस जो होते हैं आपके कॉपर टी या प्रोगेस्टिन आईयूडी आप डलवाते हैं, तो इन दोनों ही केसेस में दे आर वेरी सक्सेसफुल, अच्छी रेट है. लेकिन नॉर्मली जब हम बात करेंगे ना फ्रेंड्स यहाँ, तो ये बहुत कम लोग करवा रहे होते हैं, कॉपर टी फिर भी करा रहे हैं बट बाकी जो इम्प्लांट है या आईयूडी है वो बहुत ही कम लोग करवाते हैं. तो ये क्यों है? क्योंकि अवेयरनेस ही नहीं है कि ऐसा कुछ होता भी है, है ना. जो लेकिन इसमें जो आप देख भी सकते हैं, यहाँ दे भी रखा है कि लेस देन 1 pregnancy per 100 वुमेन होती है डिफॉल्ट, अगर बाय चांस होती भी है तो 100 लेडीज के अंदर एक ही लेडी है जो शायद प्रेगनेंट होगी, वो भी हो सकता है कि किसी वजह से प्रॉपर नहीं हुआ हो. तो बहुत एसेंशियल हो जाता है कि कोई भी मेथड जब आप यूज कर रहे हैं वो तरीके से, यानी खुद अगर खुद भी कर रहे हो जैसे मैम ने कहा कि भैया प्रॉपरली इंसर्ट नहीं हुआ, तरीके से नहीं गया अपनी जगह पे, तो वो उस वजह से भी नेगेटिव चीजें इंपैक्ट हो सकता है एंड यू कैन गेट प्रेग्नेंट. फिर हम फॉल्ट लगाते हैं कि उसकी वजह से हुआ, मैं तो कॉपर टी यूज किया फिर भी मैं प्रेग्नेंट होगी. यस, कई बार होता है कि कुछ वैसा टेक्निकल फॉल्ट या जो भी उनका फॉल्ट हो सकता है, लेकिन नॉर्मली ये चीज नहीं होती. अगर तरीके से आप जाके करवाएंगे किसी क्लिनिक या गायनिक से तो इजी वो चीज वर्क करती है. जो सेकेंड हमारा स्लॉट आता है वो है आपका इंजेक्टेबल्स, पैच, रिंग, पिल, डायफ्रेम,
ये सारे जो है बेटर है कंपेयर, उससे तो ऑफकोर्स थोड़ा सा लोअर डाउन है, जो है ऊपर वाला था वो बहुत ज्यादा बेटर है, ऑप्शंस हैं दोनों, इम्प्लांट एंड इंट्रायूट्रिन, और साथ में आपका स्टरलाइजेशन, अभी आगे ग्राफ दिखाऊंगी उसमें भी आएगा, स्टरलाइजेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वो ये तीन ऐसे हैं जो कि 99% आपको रिजल्ट देते हैं, यू कैन यूज देम वेरी आराम से यूज कर सकते हो, अगर चांसेस जो है यहाँ पे प्रेगनेंसी के बहुत मिनिमम रहते हैं। देन जब सेकेंड की हम बात करते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया कि इंजेक्शंस होते हैं, पैचेस आते हैं, रिंग्स है जो इंसर्ट कर दी जाती है वजाइना में, पिल्स हैं, पिल्स आपको पता ही है, डायफ्रेम्स भी हैं इंसर्ट करना होता है। तो वुमेन्स के लिए भी ये देखिए, सबसे बड़ी बात कि वुमेन्स के लिए भी इतने सारे मेथड्स अवेलेबल हैं जो शायद हमें पता ही नहीं है। हमें कहा, अगर कभी भी पार्टनर्स के बीच में हो रहा है, जैसे मैंने कहा था अभी हमने सिग्निफिकेंस पढ़ रहे थे कि बोथ द पार्टनर्स आर नॉट रेडी, कई बार होता है कि मैन्स थोड़े से डोमिनेट हो जाते हैं, और जब आप इनिशियल शादी करते हैं तो नहीं होती इतनी अंडरस्टैंडिंग, बात नहीं होती एक दूसरे से, तो यूजली उस टाइम पे आप ये सब बात ही नहीं कर पाते कॉन्ट्रासेप्टिव के बारे में, एंड इंटिम ऐसे ही हो जाता है इंटीमेशन, है ना, तो वो एक अलग चीज। लेकिन अगर आपको पहले से पता है, अभी आप बहुत सारे आई गेस 99% गर्ल्स आप अनमैरिड ही होंगी, तो आपको अभी से अवेयरनेस मिल रही है अबाउट ऑल दिस मेथड्स, आप पहले से यूज कर सकते हैं। पैचेस आप पहले लगा लीजिए, पैच लगाना ही तो है, अगर आपको सेफ रहना है तो पैच लगा लीजिए, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है। रिंग पिल ऑफकोर्स जो मेथड सूट करता है, वुमेन्स के लिए भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, आप वो यूज कीजिए। क्यों मैन के ऊपर डिपेंडेंट होना है, क्यों हम मैन से उम्मीद करें कि वही लगाएगा, नहीं लगा रहा तो लगाए तो फतेह शिवा के, देखो बहुत अच्छा है अगर मैन लगा लेते हैं, कुछ यूज कर लेते हैं, अगर वो यूज नहीं कर रहे हैं तो इन दैट केस हमारे पास भी बहुत सारे ऑप्शन अवेलेबल होते हैं, एंड वी कैन गो फॉर देम, एंड विच इज वेरी लैकिंग, बहुत ज्यादा लैक है ना, मीन्स लोग अनअवेयर है इस चीज के बारे में, एंड हार्डली आई सी एनी वुमेन जो ये चीजें यूज करती हो। देन जो थर्ड केस हमारा आता है ग्रीन वाला, ये सारे जो जनरल जो चीजें हैं, बहुत कॉमन चीजें हैं, हमारा मेल कॉन्डम, फीमेल कॉन्डम, स्पंजेस, रिदम मैथड, स्पर्मिसाइड, विड्रॉल, ये सारे जो है कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं नेचुरल आपके जो मैथड्स होते हैं या बायोलॉजिकल मैथड्स होते हैं वहां आ जाते हैं, बहुत कॉमन है। लेकिन देखिए चांसेस थोड़ी सी इन दोनों के सामने, आप देखोगे अगर ब्लू सेक्शन जो हमारा आ रहा है, पिंक सेक्शन जो आ रहा है, उसके कंपैरेटिवली जो ग्रीन सेक्शन है उसमें क्या हो रहा है, चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये चीज अभी मैम ने भी आपको बताई कि कॉन्डम हो सकता है रैप्चर हो जाए, या प्रॉपरली नहीं लगा है, या स्पंज आप यूज कर रहे हैं स्पंज सही से नहीं लगा है, तो कुछ भी विड्रॉल आप कर रहे हैं, हो सकता है अंदर ही विड्रॉ हो गया, बाहर हाई नहीं, तो काफी सारी चीजें यहाँ पे जो नेचुरल चीजें हैं, नेचुरल जब हम बातें करते हैं नेचुरल मेथड्स की, तो वो थोड़ी सी कंपैरेटिवली रिस्की हो जाते हैं। एंड इफ यू विल सी द डाटा रिजल्ट, अगर आप देखोगे ना, तो यूजुअली यूज यही हो रहा होता है, कॉन्डम सबसे ज्यादा यूज होते हैं, एंड आई नो सबसे सेफ है, क्योंकि यहाँ पे फिर आपको जो आपके बाकी जो इन्फेक्शन है उसके भी जो चांसेस है वो कम हो जाते हैं, है ना। आगे बढ़ते हैं, यही चीजें, यही मेथड्स को मैंने यहाँ पे देखी पिक्चर्स के साथ आप लोगों को दिखा रखा है, वही चीज हमने बात की थी जो ऊपर के मेथड्स से सुपर इफेक्टिव मेथड्स जो होते हैं प्रेगनेंसी में, इम्प्लांट, IUS, IUD, स्टरलाइजेशन। स्टरलाइजेशन इज अ परमानेंट सॉल्यूशन, ठीक है, जब स्टरलाइजेशन की हम बात करते हैं ना, तो वहां के नस बंद हो जाती है, वो जेंट्स भी करा सकते हैं, वुमेन भी करा सकते हैं, बाकी जो तीन ऑप्शन है दैट आर फॉर वुमेन, है ना। तो यहाँ पे जरूरी नहीं है कि वुमेन्स ही कराए, मेन्स भी स्टरलाइजेशन करा सकते हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट है हाईली इफेक्टिव, हाईली इफेक्टिव में मैंने भी आपको दिखाया था, पिल्स हैं, पैचेस हैं, विजाइनल रिंग, इंजेक्शन, और डाटा सेम है, ठीक है, सुपर इफेक्टिव, हाईली इफेक्टिव एंड लेस इफेक्टिव। और लेस इफेक्टिव अगर आप लोग देखो, लेस इफेक्टिव को हम सबसे ज्यादा यूज कर रहे होते हैं, यूज कीजिए, लेकिन जैसे कि अभी हम बात करें एक्सेस, कोविड में एक्सेस काफी चीजों का नहीं हो पाया, आपने ही बताया भाई, जब सब कुछ ही बंद हो गया था ऑफकोर्स, तो कहीं ना कहीं हमारे पास सप्लाई भी कम हो गई थी उस टाइम पे, या तो इंस्ट्रूमेंट्स की कहें या डॉक्टर्स की अवेलेबिलिटी भी कम हो गई थी उस टाइम पे, तो देखा ही नहीं जा रहा था, क्योंकि कोविड के पेशेंट्स को ज्यादा प्रेफरेंस दी जा रही थी, तो बाकी चीजों को इतना देखा ही नहीं जाता, अवॉइड किया जा रहा था। उस टाइम पे आप बेशक इन चीजों को यूज कर सकते थे, जो नेचुरल मेथड्स हैं इनको यूज करके सेफर साइड पे रह सकते हैं, है ना। तो ये सारे जो है विड्रॉल है, फर्टिलिटी अवेयरनेस, इतना तो सबको पता है यार, हम कैलेंडर्स कब आप फर्टाइल होते हैं, कब नहीं होते हैं, डिस्चार्ज हो रहा होता है, फर्टिलिटी बढ़ जाती है, तो ये सब नॉर्मल चीजें हैं, एंड आई गेस बहुत कॉमन है, तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। इन केस हम काफी चीजें नहीं अफोर्ड कर सकते हैं, बहुत सारी चीजें इसमें काफी कॉस्टली है, और रूरल बेल्ट के लोग जो है, रूरल एरिया के जो लोग हैं, या कई जगह नहीं है शॉप्स ही अवेलेबल नहीं, कहाँ से लाएं, तो इन दैट केस ऑफकोर्स दे गो विद द लेस इफेक्टिव मैथड्स, तो उसके साथ भी जा सकते हैं, लेकिन फिर उस टाइम पे प्रिकॉशन बहुत अच्छे से रखना होगा, ठीक है। तो ये है हमारे कुछ मैथड्स,
मैंने अपने तरीके से बताए हैं, ठीक है, इन डिटेल. ऑफ कोर्स एक डॉक्टर कैसे इंसर्ट, ऑफ कोर्स डायग्राम के अंदर सब कुछ लिखा हुआ है वैसे कि कब कितने साल क्या. तो कभी भी अगर आपको कोई भी मेथड यूज करना है तो बेस्ट इज, देखो कोई भी मेथड 100% सक्सेसफुल तो नहीं है स्टरलाइजेशन के अलावा. ऑफ कोर्स स्टरलाइजेशन से तो बंद ही हो जाएगा, बाकी कोई भी मेथड 100% वर्क नहीं करता है. तो ऑफ कोर्स कभी भी कोई भी मेथड आप ऑप्ट करते हैं या मेथड के लिए जाते हैं तो प्लीज अपने गायनिक से जरूर जाके कंसल्ट करें. एंड यस, जब हम कंसल्ट की बात करते हैं, क्योंकि हम जैसे मैंने अभी भी कहा था कि हम काफी शाई हो जाते हैं या हम लोगों के साथ शेयर ही नहीं करते हैं बातों को, तो बहुत जरूरी है तो शेयर करना. माना हम मम्मी से नहीं कर पा रहे कि थोड़ा बड़े हैं, है ना, तो एटलीस्ट अपने गायनिक से जाके कीजिए. अपनी गायनिक नहीं, कोई गायनिक के पास जाइए, क्योंकि डॉक्टर्स कभी भी आपकी बात को लीक भी नहीं करेंगे. हमें होता है ना यार लीक ना हो जाए, कई बार प्रेगनेंसी हो गई तो हमें लगता है यार कैसे बताएं किसी को, मैं चाहती नहीं हूँ. तो उसके लिए बेस्ट होता है गायनिक के पास जाइए, डॉक्टर के पास जाइए, एंड शी विल गाइड यू द बेस्ट. एंड वो बहुत कॉन्फिडेंशियल आपकी बातों को रखेंगी अगर आपको डर लगता है कि हमारी बातें बाहर निकल जाएंगी. तो इसलिए बहुत जरूरी है गायनिक के पास जाइए और वहां से फिर उनसे कंसल्ट कीजिए, ठीक है. एंड देन लास्टली जो आता है, हाउ यू कैन कंट्रीब्यूट ऑन वर्ल्ड कॉन्ट्रासेप्शन डे. देखिए जैसे मैंने अभी कहा रिप्रोडक्टिव इयर्स, आपको पता है आप कब आपका जो पीरियड है इंटीमेशन का बढ़ता है. यूजली जब हम न्यूली मैरिड होते हैं वो पीरियड जो होता है उस टाइम पे आपका रिप्रोडक्टिव इयर्स कहलाते हैं. यूजली उस टाइम पे आपका फर्टिलिटी पीरियड जो होता है वो ज्यादा रहता है, है ना, और इंटीमेसी भी ज्यादा हो रही होती है. तो आपको जब पता है कि उस टाइम पे होना है तो इट्स बेटर कि उस टाइम पे आप बर्थ कंट्रोल जो भी ऑप्शन है बिफोर योर मैरिड. अच्छा एक चीज और मैं कहूंगी, जो भी लड़कियां चल जाएंगी शादी होती है बिफोर मैरिड, एक बार बिल्कुल अवेयरनेस अवेयर हो जाइए, एक बार कंसल्ट गूगल से, यूट्यूब से और या गायनी के पास जाके अच्छे से कौन सा मेथड बेस्ट है, बिकॉज यू आर गोइंग टू स्टार्ट योर न्यू लाइफ, है ना, आपकी एक नई बिगिनिंग आप करने वाले हैं. तो बहुत जरूरी है अवेयर होना. तो आप पहले से अवेयर हो जाइए कि मैं कौन सा मैथड यूज कर सकती हूँ, क्योंकि देखिए हम शादी कर रहे हैं तो सब कुछ होना है ना, आगे हमारी लाइफ चलनी है, बट आपको कैसे उसको अपने आप को सेफ रख के चलना है, किस तरीके से आप चीजों को अपनी लाइफ को लेके चलेंगे आगे, उसके लिए जरूरी है कि एक अच्छा सा कोई भी डॉक्टर से कंसल्ट करके बेस्ट बर्थ कंट्रोल मेथड आप यूज करें या चूज करें. सेकेंडली स्टे इन्फॉर्म्ड एंड एजुकेट अदर्स. जैसे मैंने कहा इन्फॉर्म, हमेशा अपडेटेड रहिए. जैसे हम बाकी चीजों से रहते हैं ना, ये आ रहा है वो आ रहा है अभी बिग बॉस 15 आ रहा है, तो जिस तरीके से हम उनसे अपडेटेड रहते हैं सिमिलरली हमें इन चीजों से भी अपडेट रहना बहुत जरूरी, क्योंकि वो तो हमारी हेल्थ को इफेक्ट करने वाली है ना. एज अ पर्सन हर एक गर्ल्स या जितनी भी गर्ल्स हैं, टीचर्स हैं या मैं हूँ, हम सबकी हेल्थ को वो कहीं ना कहीं इफेक्ट करेंगी. तो बहुत जरूरी है कि हम इन्फॉर्म्ड रहें, अपडेटेड रहें अबाउट द इन्फॉर्मेशन, और जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास है उसको हम शेयर भी करें. जैसे मैं अभी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, बिंदास शेयर कीजिए, डरने की बात नहीं है. ऐसी कोई बात नहीं कर रहे हैं हम कि शेयर करने में थोड़ी शर्म आए, खुल के कीजिए. और आप सारे 18+ है ना, तो आप इजीली सबके साथ शेयर कर सकते हैं. तो खुद तो इन्फॉर्म रहिए, दूसरों को भी एजुकेट कीजिए. देन कम्स विजिट स्कूल्स और टेक वेबिनार्स टू एजुकेट स्कूल किड्स अबाउट सेक्सुअल. बहुत ज्यादा ये चल ही रहा है स्कूल्स में, सेक्स एजुकेशन जो चालू भी किया था, तो बहुत जरूरी है स्कूल्स एंड स्कूल और कॉलेज में जाके वेबिनार्स करें. तो उससे भी आप लोगों को अवेयर कर सकते हैं, एक बहुत ज्यादा जो आपकी अपकमिंग जनरेशन है उसको आप लोग अवेयर कर सकते हैं, एजुकेट कर सकते हैं अबाउट कॉन्ट्रासेप्शन. And lastly, जो आता है, talk to your family and friends about the safe methods of contraception and help them to prevent untimely pregnancies. देखो बहुत जरूरी है अपनी फैमिली या फ्रेंड से बात करना. हर किसी का एक तो ऐसा राजगार होता है ना, ऐसा फ्रेंड होता है जिससे हम शेयर कर सकते हैं, या तो मम्मी, कई लोग तो हमारी मम्मी से भी फ्रेंड्स होती हैं, या मम्मी या फ्रेंड्स. और अगर वो दोनों भी नहीं है तो ऑफकोर्स डॉक्टर इज ऑलवेज देयर. डॉक्टर के पास जाइए, कोई भी डॉक्टर है, चाहे आपका डेली कंसल्टिंग डॉक्टर है या कोई भी डॉक्टर है, आप उसके पास जाइए. शी विल डेफिनेटली हेल्प यू. वो आपको गाइड करेंगे कौन सा मेथड आप यूज कर सकते हैं, कौन सा नहीं, है ना. तो इस तरीके से आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं कॉन्ट्रासेप्शन डे पे. एंड जो हम पैंडेमिक की बात कर रहे हैं, जो हमने यहाँ पे लिया एक्सेस, मैंने ऑलरेडी बताया कि एक्सेस इतना ज्यादा नहीं हो पा रहा था बिकॉज इम्पोर्ट एक्सपोर्ट में भी प्रॉब्लम आ रही थी, डॉक्टर्स भी उस टाइम पे अवेलेबल नहीं थे. लेकिन मेन इज आपकी हेल्थ पहले है भाई. पैंडेमिक में कोविड हुआ, कोविड होने से बॉडीज ऑलरेडी वैसे ही वीक हो चुकी है, कितना वीकनेस आप में आ गया, और फिर आप अगर आप अनवांटेड प्रेगनेंसी आपकी हो जाती है एंड यू टर्मिनेट उसको टर्मिनेट करते हो तो कितना ज्यादा इफेक्ट बॉडी पे आएगा ये सोचिए. बाद में क्या होगा, वैसे ही कोविड के बाद हमारी बॉडियों में इतनी हिम्मत ही नहीं है कि ये ना इतना वर्क कर पाए. कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ लॉसेस बॉडी के अंदर हुए हैं ड्यू टू कोविड. और उसके बाद अगर अनवांटेड प्रेगनेंसी भी हो जाती है तो वो तो यानी बहुत ज्यादा वर्स्ट आपकी बॉडी के लिए हो जाएगा.
तो इसीलिए बहुत जरूरी है कि हम चीजों को इन चीजों के बारे में अवेयर रहें, दूसरों के साथ शेयर करें. और लास्टली जो बस मैं यही कहना चाहूंगी कि इट इज ऑलवेज वेरी इंपॉर्टेंट टू बी एज हेल्दी एज पॉसिबल बिफोर गेटिंग प्रेग्नेंट. बिकमिंग प्रेग्नेंट ड्यूरिंग द पेंडेमिक इज अ मैटर ऑफ चॉइस एंड नॉट चांस. बिल्कुल चॉइस पे जाइए, कभी भी चांस मत लेना, बाई चांस बच्चे पैदा मत करना, ठीक है? हमेशा चीजें चॉइस. बस यहीं पे मैं एंड करूंगी. थैंक यू. आई होप आई वॉज एबल टू क्लियर, और कुछ समझा पाई हूँ, कुछ अवेयरनेस आपको दे पाई हूँ. वेरी नाइस मैम, वेरी नाइस. ट्रूली स्पीकिंग, इतने कम स्पैन ऑफ टाइम में आपने इतनी सारी इंफॉर्मेशन सबको दी है. आई वुड लाइक स्टूडेंट्स टू आस्क क्वेश्चंस. डू यू हैव एनी क्वेश्चंस दैट यू वांट टू आस्क फ्रॉम मैम? प्लीज या तो आप अपने आप को अनम्यूट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं वन बाय वन, और एल्स पोस्ट इट इन कॉमेंट बॉक्स, आई विल रीड इट फॉर यू. मेरा कुछ भी क्वेश्चन हो आप पूछ सकते हो. और यहाँ शर्माना मत, मैंने अभी का शर्माना नहीं है. और अपने ऑब्जर्वेशंस और रिफ्लेक्शंस भी लिख सकते हो कमेंट बॉक्स में. यस. नहीं है. थैंक यू गर्ल्स, थैंक यू. यशिका है. मैम, जैसे पिल्स का आपने बताया, अगर हम वो पिल्स लेते हैं मतलब कोई भी, तो उसको कैंसर होने की प्रॉब्लम रहती है क्या? यस बेटा, चांसेस होते हैं अगर आप ओवर अ टाइम बहुत ज्यादा लेते हैं, है ना. अगर एक्सेस में देखो कोई भी चीज नुकसान करती ही करती है बॉडी को, और ओवर तभी बहुत ज्यादा लोगे तो कैंसर के चांसेस बहुत ज्यादा है, हाईली है इन पिल्स. अवॉइड ही करना चाहिए उसको. थैंक यू मैम. There is a question chat box by Deepa. She is asking, ma'am, हमें ये पूछना था कि क्या pills से breast cancer भी हो सकता है? नहीं बेटा, वैसे तो breast cancer का इससे कोई role नहीं है, contraception से कोई role नहीं होता है, इससे कोई role नहीं है बेटा. Then Nikita is asking, is there any side effect of using contraception method for long times? बेटा देखो, depend करता है कौन सा method आप use कर रहे हो. Condoms है, कुछ फर्क नहीं पड़ता. पिल्स आप ज्यादा यूज नहीं कर सकते हो. रिंग्स डिपेंडिंग आपकी बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है. जैसे अभी हम पैड्स की बात करते हैं, मेंस्ट्रुअल, जैसे मेंस्ट्रुअल कप, मैं मेंस्ट्रुअल कप पर्सनली यूज करती हूँ, तो मेंस्ट्रुअल कप से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता. वहीं पे हम पैड यूज करते हैं तो पैड से पड़ता है, इचिंग होती है, काफी चीजें हैं, काफी नेगेटिव चेंज करना पड़ता है, बट उसमें नहीं है. सेम इज द केस विद कॉन्ट्रासेप्शन, कि कुछ चीजें डिपेंड्स ऑन योर बॉडी. हो सकता है आपको सूट कर जाए और हो सकता है नहीं करे, बट यस पिल्स है, और कोई भी अगर आप केमिकल्स ले रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं तो इफेक्ट करेंगे, बहुत ज्यादा लोगे तो इसीलिए आपकी बॉडी के अकॉर्डिंगली आप लीजिए, जो आपको सूट करता है, आपके गायनिक आपको बोलते हैं वही उस पे जाइए. बाकी कॉन्डम और ये तो नॉर्मल है, इनको यूज करने में कोई साइड इफेक्ट नहीं है. एनीथिंग व्हिच यू आर टेकिंग इनसाइड लाइक पिल्स व्हिच हैज केमिकल्स इन इट, है ना, तो वो लॉन्गर टर्म तक, जैसा मैम ने अभी बताया, वो लॉन्गर टर्म तक आप मत लीजिए. आप अपने गायनी से कंसल्ट करके कुछ भी जो पिल्स ले रहे हैं वो स्पेशली गायनी से कंसल्ट करके लीजिए. ओके. देन देयर इज अ क्वेश्चन बाय इति शर्मा. मैम, अकॉर्डिंग टू यू, व्हाई पीपल डोंट टॉक अबाउट कॉन्ट्रासेप्शन? बेटा वो हम लोगों ने ही बना रखा है ना इमेज की, नहीं हो ये कैसी बातें कर रहे हो, ऐसा कुछ नहीं है. सब बात खुल के अगर एक एक करके शुरू करोगे तो सब करेंगे ये बातें. कहीं ना कहीं पुराना तो सोच चली आ रही है, उसको चेंज करना है, करोगे तभी तो चेंज होगी. राइट राइट. देन देयर इज अ क्वेश्चन बाय निशा. विल यूजिंग द पिल कॉज अ वुमन टू बी इनफर्टाइल? अगर बेटा लॉन्ग पीरियड के लिए जाते हो तो यस. आई पिल्स के लिए तो मैम ने भी बोला, सरिता मैम ने भी बोला था, बहुत ज्यादा यूज करते हो तो दिक्कत आती है. यस. प्रेगनेंसी से बचने के लिए कितने लंबे समय तक कोई भी एक गर्भ निरोधक गोली लेना सही रहता है? बेटा गोलियां तो जैसे मैं बोल रही हूँ, ले लो, इनिशियली ले लीजिए, कोई इश्यू नहीं है. वो बहुत ज्यादा किसी भी चीज को लेना गलत है. कोई और ले लो, कुछ टाइम पिल्स यूज कर लो, कुछ टाइम कुछ और यूज कर लीजिए. मतलब पिल्स को अवॉइड करा करो, मैक्सिमम में पिल्स अवॉइड की जाए उतना ही अच्छा है. ओके. सो आई गेस दीज आर द क्वेश्चंस. एंड रश्मि इज देयर. मैम, मेरा क्वेश्चन ये था कि सेक्स करने में हम जो कॉन्डम यूज करते हैं, देन उसके बाद भी प्रेगनेंसी हो जाती है, वो क्यों हो जाती है? हमने इतने अच्छे से कॉन्डम यूज किया फिर भी. बेटा वो रीजन वही है ना, कि या तो प्रॉपरली इंसर्ट नहीं होगा, तब आपने प्लेस किया, आपको तो पता नहीं वो कैसे गया अंदर, तो कई बार प्रॉपरली प्लेस नहीं होता है, गैप रह जाता है. जब आपका सर्विक्स और जब आप कॉन्डम डालते हो ना, तो वो यहाँ पे साइड्स पर गैप रह जाता है, एंड बिकॉज ऑफ उसकी वजह से आपको जो है प्रेगनेंसी हो जाती है.
और कई बार रैप्चर रैप्चर भी हो जाता है, रैप्चर के चांसेस भी होते हैं, बट रैप्चर बहुत कम केसेस में होता है. जो है मेन है कि प्रॉपरली इंसर्ट नहीं हुआ होगा, तब ये चीज आती है. थैंक्स अ लॉट रश्मि. आई होप कि सबके क्वेश्चंस बहुत अच्छे से मैम ने एड्रेस किए हैं, एंड वेरी नाइस कमेंट्स मैम इन द चैट बॉक्स. एंड आई वुड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू प्लीज, प्रेरणा ने एक फीडबैक फॉर्म का लिंक पोस्ट किया है, प्लीज आप सब उस फीडबैक फॉर्म को जरूर भरें, सो दैट वील गेट टू नो कि हाउ वी कैन मेक दिस NSS एफर्ट्स मच बेटर through these kind of sessions. I'm really thankful to Shashi ma'am. She has been very experiential in transmitting knowledge. और सबसे बड़ी चीज ये है कि जब नॉलेज का ट्रांसमिशन होता है ना, उस ट्रांसमिशन में जितना ज्यादा सरलता से किसी भी चीज को एक्सप्लेन किया जाए, दैट मैटर्स. सो मैम हैज डन इट वेरी वेल फॉर ऑल ऑफ अस. नाउ आई वुड रिक्वेस्ट रश्मि to please propose the vote of thanks to ma'am. Yes ma'am. Rashmi, you are not audible. Hello. Rashmi, you are not audible. Hello ma'am. Yes. Okay. Who can propose the vote of thanks? Ma'am, I will. Good evening, ma'am, and all. Good evening, ma'am, and all. I am Rashmi Mishra, and this is volunteer student for BA program third year. I warm and grateful evening to our most valued sincere chief guest, Dr. Sarita Maurya, Ms. Shashi Kumari, dear teacher, my dear friend, and everyone gathered here previous to purpose a vote for thanks speech and acknowledge the contribution of this those who worked really hard to make this event. Your thought have provided inside our mind, have shown us a new path. My gratitude to all speaker for gracing the occasion and sharing their opinions today. We have really learned a lot. Contribution. The information about this topic was really not in public realm and was not accessible to as the women and girls who are living in rural area. That's why we are really thankful to our PO Dr. Mali Devi Savaria, our team, volunteer, and our principal ma'am for organizing this event. And last but not the least, resource person Dr. Sarita Maurya and Ms. Shashi Kumari for taking such a great and interactive webinar. Thank you everyone for being a part of this webinar. Thank you ma'am. Thanks a lot Rashmi, thanks a lot. Now I would request all of you to please switch on your videos. I'll have a group photograph. All of you, please switch on your videos.